खांसी क्या है? कारण, लक्षण और उपचार। हेलो दोस्तों, नमस्कार। हाजिर हूँ फिर से एक नई बीमारी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं खांसी क्या है। खांसी, जिसे हम कफ कहते हैं, हमारे शरीर की एक प्राकृतिक सुरक्षा क्रिया है। जब गले, श्वास नली या फेफड़ों में धूल, धुआं, कीटाणु, कफ या कोई बाहरी पदार्थ चला जाता है तो शरीर उसे बाहर निकालने के लिए खांसी करता है। सरल शब्दों में, खांसी बराबर शरीर का तरीका जिससे श्वसन तंत्र साफ रहता है। जब गले या फेफड़ों की नसों को किसी चीज़ से जलन या संक्रमण होता है तो दिमाग को संकेत जाता है और शरीर खांसी के रूप में प्रतिक्रिया करता है। अगला है, खांसी कैसे होती है? वैज्ञानिक प्रक्रिया। खांसी होने की प्रक्रिया को 3 चरणों में समझा जा सकता है। पहला है उत्तेजना। गले या श्वास नली में धूल, वायरस, बैक्टीरिया या कफ जमा हो जाता है। दूसरा है संकेत। श्वसन नली की नसें दिमाग को संदेश भेजती हैं कि यहाँ जलन है। फिर तीसरा है प्रतिक्रिया। दिमाग फेफड़ों और गले की मांसपेशियों को आदेश देता है और तेज हवा बाहर निकलती है। यही खांसी है। इस प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य है फेफड़ों और गले को साफ रखना। तीसरा है खांसी के प्रकार। पहली है सूखी खांसी, जिसे हम ड्राई कफ कहते हैं। इसमें कफ नहीं निकलता। कारण है एलर्जी, वायरस संक्रमण, गले में सूखापन। लक्षण: गले में खुजली, लगातार खांसी। अगला है बलगम वाली खांसी, वेट कफ। इसमें कफ निकलता है। कारण इसका क्या है, आइए जानते हैं। सर्दी, संक्रमण और फेफड़ों की बीमारी। तीसरा है एलर्जिक खांसी। यह धूल, धुआं या पराग कण से होती है। और चौथा है पुरानी खांसी। अगर खांसी 8 हफ्ते से ज़्यादा चलती है तो उसे पुरानी खांसी कहा जाता है। चौथा है खांसी के मुख्य कारण। पहला है सर्दी जुकाम, सबसे सामान्य कारण। यह वायरस संक्रमण के कारण होता है। और दूसरा है एलर्जी, धूल, धुआं और पराग कण से एलर्जी होने पर खांसी आती है। और तीसरा है गले का संक्रमण। जब गले में बैक्टीरिया या वायरस बढ़ जाते हैं तो सूजन हो जाती है और खांसी होती है। और चौथा है फेफड़ों की बीमारी। कुछ गंभीर बीमारियों में भी खांसी का कारण बन सकती है, जैसे अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, ट्यूबरकुलोसिस। और पांचवा है धूम्रपान, सिगरेट या बीड़ी पीने से श्वसन नली में जलन होती है। और छठा है प्रदूषण। हवा में धूल और जहरीले कण फेफड़ों को प्रभावित करते हैं। और सातवां है ठंडी चीज़ें। आइसक्रीम, ठंडा पानी या ठंडा मौसम गले को प्रभावित कर सकता है। और आठवां है एसिडिटी। पेट का एसिड ऊपर गले तक आने से भी खांसी हो सकती है। और पांचवा है खांसी के लक्षण। खांसी के साथ कई लक्षण दिखाई देते हैं। गले में खराश, गले में जलन, बलगम निकलना, छाती में दर्द और बुखार, नाक बहना, सांस लेने में कठिनाई, कमजोरी। और छठा है खांसी के नुकसान।
अगर खांसी लंबे समय तक चले तो कई समस्याएं हो सकती हैं। नींद खराब होना, छाती में दर्द, गले में सूजन, फेफड़ों में संक्रमण और सातवां है खांसी से बचाव। कुछ सरल उपाय खांसी से बचा सकते हैं। पहला है साफ वातावरण, धूल और प्रदूषण से बचें। दूसरा है गर्म पानी पीना, गला साफ रहता है। और तीसरा है हाथ धोना, संक्रमण से बचाव होता है। और चौथा है धूम्रपान से दूर रहें। और आठवां है खांसी के घरेलू उपचार। पहला है शहद। शहद गले को आराम देता है। अब इसका तरीका क्या है? 1 चम्मच शहद दिन में 2 से 3 बार लें। दूसरा है अदरक। अदरक में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। और तीसरा है हल्दी वाला दूध। हल्दी संक्रमण कम करती है। और चौथा है भाप लेना। भाप लेने से कफ ढीला होता है। और पांचवा है नमक के पानी से गरारे, गले की सूजन कम होती है। और नवा है खांसी का मेडिकल इलाज। डॉक्टर खांसी के कारण के अनुसार इलाज करते हैं। पहला है खांसी की सिरप, गले को आराम देती है। और दूसरा है एंटीबायोटिक, अगर बैक्टीरिया संक्रमण हो। और तीसरा है एलर्जी की दवा, एलर्जी वाली खांसी में दी जाती है। चौथा है कफ निकालने की दवा, बलगम वाली खांसी में दी जाती है। और 10वां है कब डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इन स्थितियों में डॉक्टर से तुरंत मिलना चाहिए। खांसी 2-3 हफ्ते से ज़्यादा चले, खून के साथ खांसी आए, तेज बुखार हो, सांस लेने में दिक्कत हो, वज़न तेज़ी से कम हो। और 11वां है खांसी से जुड़े आम मिथक। पहला मिथक देखिए क्या है। खांसी हमेशा ठंडी चीज़ों से होती है। सच, खांसी कई कारणों से हो सकती है। मिथक दूसरा, खांसी में दूध नहीं पीना चाहिए। अब जानते हैं सच क्या है। दूध पीना सुरक्षित है। अब 12वां है, देखते हैं निष्कर्ष क्या निकलता है। खांसी एक सामान्य समस्या है, लेकिन इसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अगर खांसी लंबे समय तक बनी रहे या गंभीर लक्षण हों तो डॉक्टर से सलाह लेना ज़रूरी है। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।